हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि आप कंप्यूटर की फास्ट टाइपिंग कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको फास्ट टाइपिंग करनी है तो सबसे पहले आपको कंप्यूटर की कीज़ को समझना अच्छे से ज़रूरी है। दोस्तों, सबसे पहले जो मिडल रो की रही थी ASDF और GF, इसको और इस राइट हैंड से सेमीकोलन LKGHJ ये वाली की अच्छे से प्रेस करना आना चाहिए ताकि हम आसानी से टाइपिंग कर सकें। तो दोस्तों, इसकी प्रैक्टिस आपको लगातार 1 दिन तक अच्छे से करनी है ताकि हमारी जो उंगलियां हैं वो अच्छे से हम की के ऊपर दबाना सीख जाए। दोस्तों, हम हमेशा ही स्पेस बार का यूज राइट हैंड वाले अंगूठे से करना है और आप ASDF की अच्छे से प्रैक्टिस 1 दिन तक अच्छे से करें, क्योंकि इसकी प्रैक्टिस होने से ही आप अच्छे से फास्ट टाइपिंग कर सकते हो। दोस्तों, इसके बाद हम आपको बताएंगे कि आप टॉप रो की कैसे दबा सकते हैं। तो दोस्तों, आप टॉप रो की दबाने के लिए जैसे ही आप ASDF पे हाथ रखते हो वैसे ही आप और हमेशा वैसे ही आप टॉप रो की पे भी दबाना है और बॉटम वाले की पे वैसे ही दबाना है। दोस्तों, देख सकते हैं आप, जैसे ये WERTR वैसे PIPOIUYU इसके भी अच्छे से प्रैक्टिस करने हैं। और बॉटम रो में से ZXCVC डॉट कॉमा NBN, जो ये हमारी राइट हैंड वाली उंगली है उससे BN दबाना है और जो हमारी लेफ्ट हैंड वाली उंगली है उससे CV दबाना है और जो लास्ट में उंगली रहती है उससे शिफ्ट दबाना है। यह पूरी प्रैक्टिस 1 दिन तक अच्छे से कर लेनी है क्योंकि हम सीख जाए कंप्यूटर की फास्ट टाइपिंग। और ये जो उंगली है राइट वाली उससे शिफ्ट दबाना है और लेफ्ट वाली से वो वाली शिफ्ट दबाना है। और कभी भी आप कैप्स लॉक का यूज नहीं करेंगे, क्योंकि आप अगर कैप्स लॉक का यूज करते हैं तो आपको बटन बंद करने में देर हो सकती है। इससे आपकी फास्ट टाइपिंग में गिरावट आ सकती है। अगर दोस्तों हमारा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और शेयर करें। इसी तरह के आपको वीडियो ज़रूर लाएंगे।